जब भी हम लोग टेक्नोलॉजी का नाम सुनते हैं ना, हमारे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ स्मार्टफोन्स का ख्याल आता है, क्योंकि स्मार्टफोन में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है। कभी आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इन सब नाम से आपके दिमाग में कभी वैक्यूम क्लीनर का नाम आता है? नहीं आ सकता ना, क्योंकि चीजें हम लोग एक्सपेक्ट नहीं करते। लेकिन यहाँ पे एक ऐसी कंपनी है जिसने एक्चुअली में एक ऐसा वैक्यूम क्लीनर डिजाइन किया है जिसके अंदर आपको लिटरली माइक्रो प्रोसेसर देखने को मिल रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस देखने को मिल रही है, और इस कैटेगरी की जो होती है ना, उसे एक नेक्स्ट लेवल पे ले जाने वाला है। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ डायसन V11 एब्सोल्यूट प्रो वैक्यूम क्लीनर के बारे में। नॉर्मली वैक्यूम क्लीनर लगता है, लेकिन लिटरली इसके अंदर आपको AI का इंप्लीमेंटेशन देखने को मिलता है। और वहीं अगर आप लोगों ने डायसन कंपनी का नाम नहीं सुना ना, ये वैक्यूम क्लीनर का जो डिपार्टमेंट रहता है ना, उसके अंदर एकदम से गोल्ड स्टैंडर्ड बना हुआ। इवन अगर मैं इसे स्मार्टफोन स्पेस से कंपेयर करूं ना, तो जो चीज एप्पल ने अचीव करी है ना, यानी कि एप्पल को हम एक गोल्ड स्टैंडर्ड मानते हैं स्मार्टफोन वाले स्पेस में, सेम वही चीज डायसन है वैक्यूम क्लीनर स्पेस के अंदर। तो है ना काफी कमाल की बात। लेकिन अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि आखिर इस वैक्यूम क्लीनर की जरूरत क्यों पड़े। आज के समय में कोविड-19 पेंडेमिक है, लोगों को घरों में साफ सफाई वगैरह चाहिए, और साफ सफाई करने में तो काफी ज्यादा हेल्प करता है। इसके साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो माइन्यूट छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, पोलन्स, ग्रेन्स होती है, जो बहुत ही ज्यादा छोटे होते हैं, माइक्रो लेवल के होते हैं, उनको भी यहाँ पे क्लीन करने में काफी ज्यादा अच्छे तरीके से हेल्प करता है। ये काफी ज्यादा कमाल की बात है। अगर मैं इसके ओवरऑल डिजाइन के बारे में अगर आप लोगों को बताऊं ना, तो पूरा का पूरा एक स्पेस साईफाई गन जैसा लगता है। यानी कि आप लोग देखो यार, एक ऐसा लगता है कि हाथ में कोई मैंने ब्लास्टर पकड़ रखा है किसी साइंस फिक्शन मूवी जैसा। बिल्कुल आपको एक इस तरीके का लुक यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। इसी के साथ ही इसके अंदर आगे की तरफ आपको डस्ट कंटेनर देखने को मिलता है, जिसे आप ओपन करके जो डस्ट जो कलेक्ट होती है उसे बाहर निकाल सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज है कि यहाँ पे पीछे आपको एयर फिल्ट्रेशन सिस्टम देखने को मिलता है, यानी कि जो भी एयर ये सक करेगा ना, पीछे से अगर जो एयर निकलेगी वो काफी ज्यादा प्यूरिफाइड आपको देखने को मिलेगी। यस, और इसी के साथ ही बात करें पूरे जो वैक्यूम क्लीनर का डिजाइन है ना, वो कंप्लीटली कॉर्डलेस है। इसका मतलब ये है कि इसके अंदर आपको कोई भी वायर्स वगैरह लगानी नहीं पड़ती। यहाँ पे पीछे की तरफ आपको एक बैटरी पैक देखने को मिलता है, जहां पे 7 लार्ज हाई कैपेसिटी सेल्स लगे हुए निकाल कोबाल्ट एल्यूमिनियम कैथोड के, और इजीली चार्ज किया जा सकता है इसे निकाल के। इवन आप इसको लगाकर भी यहाँ पे चार्जिंग इसके अंदर कर सकते हैं। तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे कॉर्डलेस वैक्यूम क्लीनर देखने को मिल रहा है। और इसी के साथ ही बात करें इसके अंदर जो मोटर यूज की गई ना, वो भी काफी ज्यादा एडवांस है। यहाँ पे डायसन की हाइपर डीएम मोटर का यूज किया जा रहा है, जो स्पिन करता है 125,000 आरपीएम, यानी कि 1,25,000 आरपीएम की स्पीड पे। यहाँ पे आपको ट्रिपल डिफ्यूजर भी देखने को मिलता है, जो कि वैक्यूम क्लीनर की जो पावर और जो परफॉर्मेंस का जो बैलेंस होता है ना, उसे ऑप्टिमाइज करता है अच्छे तरीके से, ताकि इसके अंदर जो टर्बुलेंस होता है वो भी कंट्रोल में रहे, और साथ ही साथ इसके अंदर जो नॉइज रहती है ना, वो भी काफी ज्यादा कंट्रोल में रहे। जनरली हमने वैक्यूम क्लीनर के बारे में सुना है ना, काफी ज्यादा शोर मचाते। यहाँ पे जो नॉइज लेवल है ना, वो बिल्कुल कंट्रोल है। मतलब खुद देख सकते हैं यार, सुनो यहाँ पे जो वैक्यूम क्लीनर के अंदर से जो आवाज आ रही है वो काफी ज्यादा कम यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, तो काफी सही बना देता है इस चीज को यहाँ पे। और इसी के साथ ही अगर मैं यहाँ पे एडवांस फिल्ट्रेशन सिस्टम के बारे में बात करूं, तो यहाँ पे आपको पीछे की तरफ एक काफी अच्छा फिल्ट्रेशन सिस्टम देखने को मिलता है, जो कि 99.97% जो पार्टिकल्स होते हैं ना, उन्हें यहाँ पे फिल्टर कर सकता है। इवन जो 0.3 माइक्रोन साइज के जो पार्टिकल्स होते हैं ना, उन्हें भी यहाँ पे प्यूरिफाई कर सकता है। ये काफी अच्छी चीज हो जाता है। इवन बात करें तो यहाँ पे डस्ट हो गई, पोलन ग्रेन्स हो गई, स्मॉल बैक्टीरियमेट्स हो गए, इन सबको यहाँ पे फिल्टर करने में काम में आता है, जो जनरली जो दूसरे वैक्यूम क्लीनर्स होते हैं ना, वो यहाँ पे नहीं कर पाते। और इसी के साथ ही मैंने आप लोगों को बताया था यहाँ पे डेडिकेटेड माइक्रो प्रोसेसर वगैरह यूज किए गए। तो आखिर उसका काम क्या होता है? यहाँ पे जो काम है वो है डायनामिक लोड सेंसिंग से रिलेटेड। यहाँ पे एक एक्सटेंशन होस देखने को मिलता है इस वैक्यूम क्लीनर के साथ, जिसे आप लगाते हैं, और आगे अगर आप कोई भी अटैचमेंट लगाएंगे तो जो भी लोड रहता है ना, उसके हिसाब से जो पावर रहती है वैक्यूम क्लीनर की, वो अपने हिसाब से डिसाइड करता है और ऑटोमेटिकली ऑटो मोड के अंदर चले जाता है, जिससे आप जो भी यूज कर रहे हो तो उसका आप अच्छे तरीके से एफिशिएंटली यहाँ पे यूज कर पाओ। और कहीं भी अगर इससे लगेगा कि यहाँ पे कम पावर की जरूरत हो, वहां पे कम पावर लगाएगा, कहीं पे लगेगा यहाँ पे ज्यादा पावर की जरूरत हो, वहां पे ज्यादा पावर यूज करेगा। यहाँ डेफिनेटली एआई का बहुत अच्छे तरीके से काम किया गया। इवन जो अलग अलग अटैचमेंट्स मिलते हैं उनके अंदर भी यहाँ पे स्पेशल मोटर लगाई गई है, और पता नहीं किस तरीके से लोग इस छोटी सी बैटरी से दूर तक जो मोटर जा रही है ना, वहां पे इसे ले जाके पावर कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे देखा तो नॉर्मल अटैचमेंट्स देखने को मिलते हैं जो आसान तरीके से अटैच हो जाते हैं, जैसे आपके लेगो ब्लॉक्स होते हैं, उसके अंदर भी इनका जो कम्युनिकेशन होता है वो काफी जबरदस्त तरीके से यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। और तो और इतनी बात नहीं, पीछे की तरफ आपको एक एलसीडी स्क्रीन भी देखने को मिलती है, जिसके डिस्प्ले पे आप डेफिनेटली एक बटन दिया गया, उससे आप सिलेक्ट कर सकते हैं आपको इको मोड चाहिए, मीडियम मोड चाहिए, बूस्ट मोड चाहिए, और यहाँ पे वार्निंग वगैरह भी आ जाती है जब भी कोई भी दिक्कत रहती है। यहाँ तक कि अगर एयर फिल्ट्रेशन सिस्टम पीछे अगर अच्छे तरीके से नहीं लगा तो उसे लगाने का अच्छे तरीके से मेथड भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो डेफिनेटली जो चीज है ना, काफी ज्यादा यूजर फ्रेंडली है। वहीं बात करें इसके अटैचमेंट्स कौन कौन से देखने को मिलते हैं,
तो यहाँ पे आपको एक टॉर्क ड्राइव देखने को मिलता है जिससे आप कारपेट वगैरह होता है उसे क्लीन कर सकते हैं। एक सॉफ्ट रोलर क्लीनिंग हेड देखने को मिलता है जिसका यूज आप स्मूथ सर्फेसेस मार्बल और वुड को क्लीन करने में कर सकते हैं। एक सर्विक टूल देखने को मिलता है जिसका यूज आप जो टाइट स्पेसेस रहते हैं ना वहां पे डस्ट हो गई या फिर दूसरी चीज हो गई उसे क्लीन करने में कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको कॉम्बिनेशन टूल देखने को मिलता है जो कि एक एक्सटेंडेबल अटैचमेंट है जिसके अंदर आप दूसरे अटैचमेंट को लगा के क्लीनिंग कर सकते हैं। एक मिनी मोटराइज्ड टूल यहाँ पे देखने को मिलता है। एक मिनी सॉफ्ट डस्टिंग ब्रश देखने को मिलता है डस्ट वगैरह क्लियर करने के लिए। एक मैट्रेस टूल है मैट्रेस को क्लियर करने के लिए। एक बड़ी लंबी आपको एक्सटेंशन होज पाइप देखने को मिलती है और एक अप टॉप अडेप्टर देखने को मिलता है जो कि एसी वगैरह है उसके ऊपर सफाई करनी है तो वहां पे काम में आता है। और ओवरऑल बात करें तो काफी अच्छी जो लेंथ होती है ना अलग अलग अटैचमेंट लगाने के बाद वो यहाँ पे अचीव हो जाती है। और यहाँ पे डायरेक्टली देखा जाए तो ये जो कमरा जो स्टूडियो आप देख रहे हैं इसको साफ करने के लिए इसका यूज किया। इवन जो पीछे यहाँ पे जो आप अकोस्टिक्स फोम देख रहे हैं ना यहाँ पर भी जो छोटी छोटी माइन्यूट डस्ट कलेक्ट हो जाती है ना उसे भी यहाँ पे क्योंकि जो दीवार पे चिपकी हुई है ये इसे आप हटा के इसे धो के इसे साफ नहीं कर सकते इसको यहीं पे इसे साफ करना पड़ता है। तो ये भी मेरे लिए यहाँ पे काफी ज्यादा यूजफुल रही चीज। और इसी के साथ ही बात करें इसकी परफॉर्मेंस के बारे में तो ओवरऑल जो मोटर है वो काफी अच्छे तरीके से काम करती है। 125,000 की आरपीएम पे काफी ज्यादा पावरफुल है और छोटे छोटे पार्टिकल्स को अपने अंदर सक कर लेती है। इसके साथ ही बात कर जो तीनों मोड मिलते हैं वो काफी अच्छे तरीके से काम करते हैं। सबसे अच्छा तो इको मोड लगा जिसके अंदर बैटरी भी लंबे समय तक चलती है। फिर एक मीडियम मोड रहता है फिर एक बूस्ट मोड रहता है जहां पे फुल हाई परफॉर्मेंस पे काम करता है जहां पे अगर आपको ज्यादा परफॉर्मेंस लगे तो वो काम है। लेकिन जो पीछे की एआई है वो ऑटोमेटिकली डिसाइड करती है कि एग्जैक्टली आपको कहां पे किस चीज का कितना यूज करना है। और सबसे अच्छी चीज ये लगी कि अगर आप इसका अगर रोजाना अगर यूज करते हैं तो अंदर जो माइक्रो प्रोसेसर लगा है ना वो भी यहाँ पे कंट्रोल करता है कि एग्जैक्टली बैटरी का जो यूटिलाइजेशन है वो किस तरीके का हो रहा है। और उसके बाद जो आउटपुट होता है बैटरी का वो यहाँ पे आपको क्लियर कट देखने को मिलता है कि एग्जैक्टली जो बैटरी है ना वो वैक्यूम क्लीनर में कितनी बची हुई है। ये भी काफी इंटरेस्टिंग चीज है कि अगर आप जितना ज्यादा उसे यूज करेंगे तो सिस्टम जो रहता है वो अपने आप को और ज्यादा ऑप्टिमाइज करता रहेगा। और साथ ही साथ इसका फायर बेनिफिट ये रहेगा कि आपको लंबे से लंबा बैटरी बैकअप भी देखने को मिले। जनरली अगर मैं अपने एक्सपीरियंस के बारे में बात करूं ऑटो मोड के अंदर 30 to 35 मिनट्स का रन टाइम था और जनरली मैंने यहाँ पे इको मोड को यूज किया तो अराउंड 60 मिनट्स का जो रन टाइम होता है वो देखने को मिलता है। और बैटरी को फुल चार्ज होने में लगभग 3 से 4 घंटे यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। और जो चार्जर है वो भी यहाँ पे आपको बॉक्स के अंदर ही देखने को मिलता है। तो ओवरऑल बात करते हूँ जो Dyson V11 Absolute Pro वैक्यूम क्लीनर ने काफी ज्यादा एडवांस वैक्यूम क्लीनर और इंडियन हाउस होल्ड्स के हिसाब से भी काफी ज्यादा सही क्योंकि छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स और हर जगह की जो सफाई होती है वो कर सकता है। और जो टेक्नोलॉजी के साथ जो इंप्लीमेंटेशन किया वो भी काफी ज्यादा कमाल का है। और जो लुक जो डिजाइन आपको देखने को मिल रहा है ना मतलब हाथ में पकड़ने में ऐसा लगता है कि आपने कोई ब्लास्टर वगैरह पकड़ रखा है किसी साइंस फिक्शन वगैरह मूवी से जो कि काफी ज्यादा कमाल की चीज हो जाती है। तो देखा तो काफी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है और लग रहा है कि अगर आपने कभी इसको अपने हाथ में पकड़ा तो डेफिनेटली आप इसको यूज करे बगैर रह नहीं सकते। मतलब इतनी खतरनाक चीज लगती है हाथ में कि लगेगा कि कहीं ना कहीं जाके कुछ ना कुछ वैक्यूम क्लीन करते हैं। मतलब हाथ में पकड़ने में काफी ज्यादा अट्रैक्टिव चीज लगती है ये भी। तो दोस्तों ये सारी बातें होती खत्म यहाँ पे डायसन के V11 Absolute Pro के बारे में। आप लोग को इस टाइप की वीडियोस कैसे लगे क्या इंटरेस्टिंग लगे बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आप समझना नेक्स्ट वीडियो के अंदर। गुड बाय।